हेलो गाइस, वेलकम टू आवर चैनल। दोस्तों, नेशनल टेस्टिंग एजेंसी की तरफ से आप लोग जानते होंगे कि दिल्ली हाई कोर्ट की तरफ से जो एग्ज़ाम होने वाला है सीनियर पर्सनल असिस्टेंट का, उसका यहाँ पर जो है टाइपिंग टेस्ट का एक नोटिस जारी कर दिया गया, जहाँ पर 2 तारीख को आप लोग का यहाँ पर जो इंग्लिश टाइपिंग टेस्ट होने वाला है, जो कि क्वालिफाइंग नेचर का है। जहाँ पर आप लोग का 2 तारीख मतलब यहाँ पर जो 2 जुलाई 2023 को आप लोग का यहाँ पर जो है जो टाइपिंग टेस्ट होने वाला है। दोस्तों, इसका रिगार्डिंग यहाँ पर एक नोटिस भी जारी किया गया, जहाँ पर आप लोग को बोला गया है कि टाइपिंग का जो रूल रेगुलेशन जो है वो यहाँ पर जो बताया गया उस नोटिस में। अगर आप लोगों को पता है कि वो नोटिस में क्या क्या लिखा है, क्या कुछ करना है आप लोगों को, तो आप इस वीडियो को जो है यहाँ पर स्किप कर सकते हैं। अगर आप लोगों को नहीं पता है कि क्या करना है अपने टाइपिंग टेस्ट में जाके, उसका क्या रूल दिया गया है, तो सबके लिए आप लोग को जो है इस वीडियो को एंड तक देखना है। वीडियो अगर आप लोग को अच्छा लगता है तो लाइक कर दीजिएगा, चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए। दोस्तों, आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं इम्पोर्टेंट इंस्ट्रक्शन टू कैंडिडेट फॉर द पोस्ट ऑफ सीनियर पर्सनल असिस्टेंट एग्जामिनेशन 2023, जो कि इंग्लिश टाइपिंग टेस्ट का है। अगर मैं रूल्स की बात करूँ तो टोटल यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं टोटल नंबर ऑफ रूल्स यहाँ पर 17 रूल्स यहाँ पर जो दे दिया गया है। तो इस 17 रूल को आप लोग को जो फॉलो करना है। यहाँ पर कितना आप लोग का कहाँ कौन सा नंबर पे आप लोग का कितना मार्क्स यहाँ पर काटा जाएगा, कहाँ पर आप लोग का एरर दिखाया जाएगा, उन सबके बारे में यहाँ पर पूरी तरह से दिया गया है। सबसे पहला यहाँ पर जो है दिया गया है फर्स्ट नंबर, दिस स्टेज 1 टेस्ट कॉन्सिस्ट द इंग्लिश टाइपिंग टेस्ट ऑफ ऑन कॉम्प्लीट। तो इंग्लिश टाइपिंग टेस्ट आप लोग का यहाँ पर होने वाला है। सेकेंड क्या दिया गया है, कैंडिडेट विल बी प्रोवाइडेड पैसेज ऑफ इंग्लिश टाइपिंग टेस्ट टू बी टाइप विद इन 10 मिनट, कॉम्पिटेटिव एसेट कैंडिडेट मिनिमम स्पीड 40 वर्ड पर मिनट इन इंग्लिश टाइपिंग। तो यहाँ पर आप लोग को एक पैसेज दिया जाएगा जिसको आप लोग को इंग्लिश टाइपिंग टेस्ट करना है, जहाँ पर 10 मिनट आप लोग को दिया जाएगा, जहाँ पर आप लोग को करीब करीब यहाँ पर 40 वर्ड पर मिनट आप लोग का होना चाहिए मिनिमम। दोस्तों, यहाँ पर अगर आप लोग को नहीं पता है कि एनटीए का क्या रूल है, दोस्तों यहाँ पर अप्रोक्स सेम रूल होता है एनटीए का जो एग्ज़ाम कंडक्ट करता है। ठीक है, तो ये मैं यहाँ पर बता दिया एक छोटा सा चीज़ आप लोग को। तो 3 नंबर देखते हैं। 3 नंबर में यहाँ पर दिया गया है, द ऑन स्क्रीन कंप्यूटर क्लॉक काउंटर ऑफ एवरी कैंडिडेट विल बी सेट एट सर्वर। The countdown timer on the top of the computer screen will display the time remaining available for the candidate to the computer of examination। तो यहाँ पर आप लोग का कंप्यूटर स्क्रीन के ऊपर क्लॉक जो कि काउंटर दिया जाएगा, जो कि सभी कैंडिडेट का यहाँ पर जो दिया जाएगा, सर्वर के साथ यहाँ पर जोड़ दिया जाएगा। उसके बाद दिया गया है कैंडिडेट कैन इंक्रीज स्क्रीन साइज। तो यहाँ पर आप लोग अपना जो स्क्रीन साइज है उसको बढ़ा भी सकते हैं, यहाँ पर जूम आउट भी कर सकते हैं। यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं A+ जूम इन टू इंक्रीज द टेक्स्ट साइज, A- जूम आउट इन डिक्रीज द टेक्स्ट साइज। तो ये आप लोग को यहाँ पर चेक कर सकते हैं। उसके बाद क्या दिया गया है, उसके बाद ये पैसेज इन इंग्लिश विल बी डिस्प्ले ऑन द अपर हाफ। मान के चलिए यहाँ पर आप लोग का पूरा एक कंप्यूटर स्क्रीन यहाँ पर आप लोग का आधा हो गया, तो यहाँ पर अपर हाफ में आप लोग को यहाँ पर जो है टाइपिंग का जो यहाँ पर जो डिस्प्ले है वहाँ पर आप लोग को टेक्स्ट दिया जाएगा। Candidate will be required to type the passage of computer in the same format in the bottom half। तो यहाँ पर आप लोग का पैसेज जो होगा उसको आप लोग को सेम फॉर्मेट यहाँ पर जो है लिखना है। सेम फॉर्मेट सेम जैसा रहेगा वहाँ पर आप लोग को वैसा ही टाइप करना है। इन ऑर्डर टू व्यू द होल पैसेज कैंडिडेट नीड टू स्क्रॉल डाउन द हेल्प ऑफ माउस। तो आप लोग को अगर आप लोग स्क्रॉल डाउन करने का ज़रूरत पड़ गया है तो यहाँ पर आप लोग को जो है माउस के से आप लोग जो स्क्रॉल डाउन कर सकते हैं। उसके बाद क्या दिया गया है, उसके बाद दिया गया है कैंडिडेट विल हैव द ऑप्शन टू मेक करेक्शन इन द वर्ड टाइप एनी टाइम ड्यूरिंग द एंटायर ड्यूरेशन। तो यहाँ पर आप लोग जो अपना अगर आप लोग करेक्शन करना चाहते हैं किसी भी वर्ड को टाइप को, तो आप लोग कर सकते हैं। कैंडिडेट हैज़ द ऑप्शन टू प्रेस बैक पेज की। तो क्या क्या अलाउ है आप लोग देख लीजिए। आप लोग बैक पेज की भी यहाँ पर यूज़ कर सकते हैं। उसके साथ साथ हाउएवर द टाइम विल काउंट द टाइम स्लैप्स यूजिंग बैक पेज की। तो यहाँ पर जो टाइम जो है वो यहाँ पर जो काउंट होता रहेगा। आप लोग बैक पेज की यूज़ कर सकते हैं, लेकिन आप लोग का टाइम जो है वो यहाँ पर काउंट होता रहेगा। इन केस द कंप्यूटर माउस अलॉटेड टू एनी कैंडिडेट मेल फंक्शन एनीथिंग ड्यूरिंग द टेस्ट, द कैंडिडेट विल बी इमीडिएटली अलॉटेड अनदर कंप्यूटर सिस्टम। तो यहाँ पर अगर आप लोग का मान के चलिए कोई भी आप लोग का कीबोर्ड काम नहीं कर रहा, तो आप लोग को तुरंत ही यहाँ पर जो दूसरा कंप्यूटर सिस्टम पे आप लोग को जो बिठा दिया जाएगा। ड्यूरिंग चेंज रीसेट ऑफ द कंप्यूटर सिस्टम टाइम गेट फ्रीज। तो यहाँ पर जब तक आप लोग का पूरी तरह से सेट नहीं हो जाता तो आप लोग का जो टाइम है वो यहाँ पर फ्रीज हो जाएगा इन द फुल एलोटेड टाइम। देयर
there would be no loss of time for the candidate at the test will resume from where it was interrupted। तो यहाँ पर जहाँ पर भी आप लोग का इंटरप्ट हुआ होगा, अगर आप लोग दूसरे सिस्टम पे जाते हैं तो वहाँ से आप लोग का यहाँ पर जो शुरू होने वाला है। नेक्स्ट क्या दिया गया 9 नंबर, द कैंडिडेट टर्मिनल अलॉटेड टू द कैंडिडेट विल डिस्प्ले द वेलकम लॉगिन स्क्रीन और लॉग इन द कैंडिडेट विल हैव टू एंटर दिस लॉगिन आईडी और पासवर्ड। तो यहाँ पर लॉगिन करने के लिए आप लोग को लॉगिन आईडी और पासवर्ड यहाँ पर जो है देना है। नेक्स्ट दिया गया है कि आफ्टर लॉग इन एट द designated time of the start of the examination the candidate will be able to proceed and see the passage of the computer। तो यहाँ पर जो पैसेज आप लोग जो देख सकते हैं। बिफोर स्टार्ट ऑफ द एक्चुअल टाइप टेस्ट, जो आप लोग का एक्चुअल टाइप टेस्ट होने वाला है, प्रैक्टिस विंडो विल बी प्रोवाइड। तो यहाँ पर आप लोग को एक प्रैक्टिस विंडो भी प्रोवाइड कर दिया जाएगा। कैंडिडेट कैन प्रैक्टिस टाइपिंग ऑफ द सैम्पल टेक्स्ट ड्यूरिंग द प्रैक्टिस। तो यहाँ पर आप लोग को सैम्पल टेक्स्ट दे दिया जाएगा जहाँ पर आप लोग जो प्रैक्टिस कर सकते हैं। Before login, candidates are advised to check all key of the keyboard along with mouse, monitor, display during the practice typing test. If found any part faulty, ask change। तो यहाँ पर जब आप लोगों को यहाँ पर टाइपिंग टेस्ट मतलब जो आप लोग को जो प्रैक्टिस के लिए जो टाइपिंग दिया जाएगा उस पर आप लोग को जो है कीबोर्ड का, माउस का, उसके साथ स्क्रीन ठीक है कि नहीं, सब कुछ जो है आप लोग को चेक कर लेना होगा। कोई भी प्रॉब्लम आता है तो आप लोग को चेंज करने के लिए बोलना है। इफ़ यू आर फाउंड कॉपिंग हेल्पिंग अदर यू विल बी डिस्क्वालीफाइड। तो अगर आप लोगों को देखा गया कि आप लोग किसी का हेल्प कर रहे हैं या फिर कॉपिंग कर रहे हैं तो आप लोगों को डिस्क्वालीफाई कर दिया जाएगा। यू आर नॉट अलाउड टू कीप मोबाइल फ़ोन एंड एनी अदर इलेक्ट्रॉनिक ब्लूटूथ डिवाइस। तो यहाँ पर आप लोगों को कोई भी इलेक्ट्रॉनिक्स मोबाइल फ़ोन और ब्लूटूथ डिवाइस अलाउड नहीं है। कैंडिडेट एडवाइस टू फॉलो द की फंक्शन एज गिवन बिलो, पुट सिंगल स्पेस बिटवीन 2 वर्ड। तो यहाँ पर आप लोगों को मान के चलिए ये यहाँ पर जो एक वर्ड है तो उसके बाद दूसरा वर्ड है, तो यहाँ पर आप लोगों को एक स्पेस देना है। उसके बाद फॉलोइंग की विल बी कंप्यूटर डिसेबल। तो ये सब कुछ यहाँ पर जो डिसेबल हो जाएगा, जैसे कि एंटर की, एस्केप की, ऑल फंक्शन की, F1 to F12, टैब की, इंसर्ट की, डिलीट की, होम की, एंड की, कंट्रोल की, ये सब कुछ यहाँ पर जो डिसेबल हो जाएगा। एडिशनली द फॉलोइंग फीचर विल बी ऑल्सो बी डिसेबल और इनएक्सेसिबल। मेनू बार ऑफ इंटरनेट एक्सप्लोरर, द सिक्योर ब्राउजर विंडो विल नॉट बी अलाउड टू क्लोज, द सिक्योर ब्राउजर नेविगेशन बटन विल बी डिसेबल, स्पेल चेकर विल बी डिसेबल। सब कुछ यहाँ पर डिसेबल कर दिया जाएगा। नेक्स्ट जो आता है फॉलोइंग विल बी कंसिडर एन एरर। दोस्तों यहाँ पर आप लोग को कौन सा एरर है वो यहाँ पर बताया गया, जो कि आप लोग को ध्यान से सुनना है। ओमिशन और सब्स्टिट्यूशन ऑफ द वर्ड फिगर फुल मार्क्स, सॉरी माफ़ कीजिएगा, फुल मिस्टेक है। तो यहाँ पर अगर आप लोग किसी भी वर्ड को सब्स्टिट्यूट करते हैं या फिर ओमिशन करते हैं तो यहाँ पर आप लोग को जो है फुल मिस्टेक माना जाएगा। उसके बाद नेक्स्ट ओमिशन और रॉन्ग इंसर्शन ऑफ ए पंक्चुएशन मार्क इंक्लूडिंग कैपिटल लेटर, हाफ मिस्टेक यहाँ पर माना जाएगा। मान के चलिए यहाँ पर आप लोग का किसी स्मॉल की जगह कैपिटल दे दिया तो यहाँ पर आप लोग को जो हाफ मिस्टेक माना जाएगा। उसके बाद स्पेलिंग एरर इन ए वर्ड और रॉन्ग प्लेसमेंट ऑफ कॉमास इन द फिगर और रॉन्ग टाइपिंग ऑफ ए डेट, ये जो है फुल मिस्टेक माना जाएगा। तो यहाँ पर क्या बोला गया है, स्पेलिंग एरर मतलब आप लोगों ने स्पेलिंग ही गलत लिख दिया इन ए वर्ड और रॉन्ग प्लेसमेंट ऑफ कॉमा। तो यहाँ पर जो कॉमा होता है वो अगर आप लोगों ने गलत दे दिया, फिगर रॉन्ग टाइपिंग ऑफ ए डेट, तो यहाँ पर जो है अगर डेट भी आप लोगों ने गलत टाइप कर दिया तो यहाँ पर फुल मिस्टेक माना जाएगा। वन मिस्टेक इरिस्पेक्टिव ऑफ द नंबर ऑफ एरर इन वन सिंगल डेट, ठीक है, वन मिस्टेक इरिस्पेक्टिव ऑफ द नंबर ऑफ एरर इन वन सिंगल डेट। फॉर एग्जाम्पल यहाँ पर एग्जाम्पल भी दे दिया गया है, इफ़ द डेट इज़ 15.04.2012 इज़ रॉन्गली टाइप 15-04-2012 और 16 यहाँ पर जो पूरा डेट है आप लोगों ने चेंज कर दिया। ये सब अगर आप लोग करते हैं इट विल बी ट्रीटेड एज वन मिस्टेक, ये सब कुछ एक मिस्टेक माना जाएगा। फर्दर इफ सेम स्पेलिंग एरर इज रिपीटेड while typing the passage the total one mistake irrespective of number of error। तो यहाँ पर क्या बोला गया है, अगर आपने सेम स्पेलिंग एरर आप लोगों ने रिपीट किया while typing the passage टोटल वन मिस्टेक irrespective of number of error, तो यहाँ पर नंबर ऑफ एरर के बेसिस से यहाँ पर वन मिस्टेक माना जाएगा। अदरवाइज इफ स्पेलिंग एरर इज डिफरेंट वन मिस्टेक फॉर एवरी सच स्पेलिंग एरर। तो यहाँ पर अगर आप लोग का
स्पेलिंग एरर अगर आप लोग का पूरा ही चेंज हो गया तो यहाँ पर जो 1 मिस्टेक फॉर सच स्पेलिंग एरर माना जाएगा, ठीक है। सिमिलरली 1 मिस्टेक फॉर एवरी रॉन्ग फिगर और रॉन्ग प्लेसमेंट ऑफ कॉमास इन फिगर। तो सुन लिया ना आप लोगों ने यहाँ पर जो क्या क्या बोला गया है, ये सब कुछ आप लोग को जो ध्यान से सुनना है। तो क्या बोला है लास्ट बार को यहाँ पर मैं एक बार बोल देता हूँ। तो 1 मिस्टेक माना जाएगा फॉर एवरी रॉन्ग फिगर, अगर आप लोगों ने पूरा फिगर ही गलत दे दिया तो एक मिस्टेक माना जाएगा। और रॉन्ग प्लेसमेंट ऑफ कॉमास, तो यहाँ पर कॉमा का यहाँ पर बहुत इंपॉर्टेंस दिया गया है। अगर कॉमा आप लोगों ने यहाँ पर गलत जगह पे दे दिया तो यहाँ पर आप लोगों को एक मिस्टेक माना जाएगा। उसके बाद दिया गया है इम्प्रॉपर स्पेसिंग बिटवीन 2 वर्ड, हाफ मिस्टेक है। मान के चलिए यहाँ पर 2 वर्ड के बीच में आप लोगों ने स्पेस देना ही भूल गया या फिर थोड़ा सा ज़्यादा स्पेस दे दिया तो यहाँ पर हाफ मिस्टेक माना जाएगा। टाइपिंग ऑफ लेटर, वर्ड, कैरेक्टर, सिंबल और एनीथिंग अदर देन द कंटेंट्स ऑफ द पैसेज एज आस्क्ड इन द क्वेश्चन पेपर, फुल मिस्टेक माना जाए। मान के चलिए यहाँ पर क्वेश्चन मार्क दिया है, आप लोगों ने एक्सक्लेमेटरी मार्क्स मार दिया तो यहाँ पर आप लोग को फुल मिस्टेक माना जाएगा। मतलब किसी भी स्पेलिंग यहाँ पर अगर आप लोग गलत लिख देते हैं तो यहाँ पर जो फुल मिस्टेक माना जाएगा। उसके बाद फॉर इंग्लिश टाइप द certain of character with space for calculating the typing speed will be adopted and the total number of mistake permissible would be 3% of the total word type। तो यहाँ पर जो है टोटल वर्ड टाइप का 3% यहाँ पर जो है मिस्टेक जो है आप लोग को यहाँ पर जो है माना जाएगा। तो यहाँ पर जो परमिसेबल है 3 वर्ड, अगर आप 3% अगर आप लोग यहाँ पर गलत करते हैं, मिस्टेक करते हैं तो यहाँ पर आप लोग को जो है परमिसेबल है। उसके बाद नंबर ऑफ वर्ड टाइप टू बी काउंटेड इज इक्वल टू टोटल स्ट्रोक विथ स्पेस टाइप डिवाइडेड बाय 5। तो नंबर ऑफ वर्ड यहाँ पर जो है माना जाएगा, काउंट किया जाएगा जो टोटल स्ट्रोक जो कि आप लोगों ने प्रेस किया है वो स्पेस की के साथ उसके साथ डिवाइड करके 5, ठीक है। टाइपिंग स्पीड टू बी काउंटेड नंबर ऑफ वर्ड टाइप डिवाइडेड बाय द ड्यूरेशन ऑफ टेस्ट, ठीक है। तो ड्यूरेशन ऑफ टेस्ट के ऊपर नंबर ऑफ वर्ड टाइप कितना किया है आप लोगों ने वो डिवाइड करने के बाद ही आप लोग का यहाँ पर टाइपिंग टेस्ट माना जाएगा। उसके बाद कैंडिडेट आर रिक्वायर्ड टू क्लिक ऑन द आई एम रेडी टू बिगिन बटन टू स्टार्ट टाइपिंग एट द स्टिपुलेटेड टाइम। तो यहाँ पर तो बोल दिया गया है आप लोग को आई एम रेडी टू बिगिन पे क्लिक करना है। दोस्तों यहाँ पर आप लोगों ने देख लिया क्या यहाँ पर जो आप लोग को बोला गया है। अगर आप लोग कोई भी प्रॉब्लम होता है जानकारी के लिए तो यहाँ पर आप मुझे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं या फिर इसको जो है आप लोग एक बार डाउनलोड करके इसका आप लोग जो है इसको पढ़ सकते हैं। पूरी तरह से ध्यान से पढ़ लीजिएगा दोस्तों, क्योंकि टाइपिंग टेस्ट में अगर आप लोग गलती कर दिया तो यहाँ पर जो सुधारने के लिए आप लोग देख सकते हैं कितना एरर माना जाएगा। तो आप लोग को ध्यान से पढ़ना है, ध्यान से प्रैक्टिस करना है। दोस्तों यही छोटी सी इन्फॉर्मेशन आप लोग से शेयर करनी थी। मिलते हैं इस वीडियो में, तब तक के लिए बाय।